गुड मॉर्निंग फ्रेंड। आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे, दैट इज स्ट्रेस यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस। स्ट्रेस यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस यानी कि एसयूआई। एसयूआई होता क्या है? एसयूआई तब होता है जब आपको ओल्ड एज होता है, जब आप में मेनोपॉज के बाद आफ्टर चाइल्ड बर्थ आपको ज़्यादा खांसी करने पे, ज़्यादा हंसने पे या तो भागने पे यूरिन लीक हो जाता है। अगर आपको ऐसा कुछ होता है तो ये वीडियो एंड तक देखना है। व्हाट इज़ एसयूआई? जैसे मैंने बताया, एसयूआई का मतलब होता है कि जब ब्लैडर पे प्रेशर पड़ता है, जैसे कि आप हंसते हैं, आप खांसते हैं, आपको ज़्यादा स्नीजिंग होता है, या तो आपको एक्सरसाइज करने से या तो भागने से यूरिनरी लीकेज हो जाता है। ये बहुत ही एम्बैरेसिंग कंडीशन है जिसमें ये फीमेल को पर्टिकुलरली आफ्टर प्रेगनेंसी और मेनोपॉज होता है। अभी होता क्यों है एसयूआई? एसयूआई होता है बिकॉज ऑफ पेल्विक फ्लोर मसल वीकनेस। ये मसल ब्लैडर को सपोर्ट करता है और यूरेथ्रा को सपोर्ट करता है। तो जब तो ये सपोर्ट कंट्रोल लूज हो जाता है, इसकी वजह से एसयूआई होता है। आफ्टर चाइल्ड बर्थ, नॉर्मल डिलीवरी के बाद पेल्विक मसल या तो नर्व्स डैमेज हो सकता है, जिसकी वजह से ब्लैडर कंट्रोल लूज हो सकता है और एसयूआई डेवलप होता है। मेनोपॉज, हार्मोनल चेंजेस की वजह से टिश्यू का जो सपोर्ट होता है वो चला जाता है और उसका स्ट्रेंथ कम हो जाता है, जिसकी वजह से एसयूआई होता है। ओबेसिटी, ज़्यादा वेट की वजह से ब्लैडर पे प्रेशर आता है, जिसकी वजह से एसयूआई डेवलप होता है। क्रॉनिक कफिंग और कॉन्स्टिपेशन एंड कंटिन्यूस प्रेशर ओवर द लोअर एब्डोमेन कैन ऑल्सो कॉज एसयूआई। सो अभी सिम्टम्स क्या होता है एसयूआई के? एसयूआई में थोड़ा थोड़ा यूरिनरी लीकेज होता है जब आप हंसते हैं, खांसते हैं, भागते हैं। ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी करने के बाद वहाँ पे पेंटी में या तो कपड़े वेट फीलिंग होते हैं, और इस वजह से कभी कभी एम्बैरेसमेंट होता है और लोग बाहर जाने के लिए अवॉइड करते हैं। ये सिम्टम्स आपकी डेली लाइफ को अफेक्ट कर सकते हैं, परंतु इसका ट्रीटमेंट पॉसिबल है। डायग्नोज कैसे करना है एसयूआई को? डॉक्टर आपको कुछ मेडिकल टेस्ट लिखेंगे, आपको हिस्ट्री लेंगे, डिटेल हिस्ट्री लेंगे। आपको ब्लैडर डायरी को मेंटेन करना है, जिसमें लिखना है आप कितनी बार यूरिन जाते हैं, आपको अर्ज कितना होता है, आपको लीकेज कितना होता है। आपका यूरिन टेस्ट किया जाता है टू रूल आउट इन्फेक्शन। आपको पेल्विक एग्जामिनेशन एंड सोनोग्राफी किया जाता है, और कभी कभी यूरोडायनेमिक स्टडी टेस्ट किया जाता है, जिसमें हमको ब्लैडर के फंक्शन पता चलते हैं। एसयूआई का ट्रीटमेंट क्या है? सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट ट्रीटमेंट है लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन। आपको वेट लॉस करना है, आपको स्मोकिंग बंद करना है, फ्लूइड इंटेक को कंट्रोल करना है, और कफ या तो कॉन्स्टिपेशन का ट्रीटमेंट करना है। सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज पेल्विक फ्लोर मसल एक्सरसाइज। केगल एक्सरसाइज करके होता है जो मसल को स्ट्रॉन्ग बनाता है, और रोज आपको 2 से 3 बार करना है, 10 to 15 टाइम्स रेप्स में करना है, जो आपको हेल्पफुल होता है। ये एक्सरसाइज आपको डॉक्टर या तो फिजियोथेरापिस्ट सिखा सकते हैं और आपको सही मेथड उसकी जानकारी दे सकते हैं। थर्ड इम्पॉर्टेंट होता है ब्लैडर ट्रेनिंग, जिसमें आपको अपने यूरिन को कंट्रोल कैसे करना है, बाथरूम को कैसे डिले करना है, वो आपको ट्रेनिंग डेवलप करना है। फोर्थ इज पेसरी। आपको डॉक्टर आपको स्पेशल टाइप का पेसरी डालते हैं वजाइनली टू सपोर्ट द ब्लैडर एंड यूरेथ्रा। In severe, moderate to severe cases, sometimes medicine is helpful, and surgery is the most important steps in case of severe cases of SUI, जिसमें हम लोग स्लिंग सर्जरी करते हैं, जिसमें ट्रांस ऑब्चुटर टैप मीन्स TOT सर्जरी करते हैं, जिसमें एक स्लिंग जैसा स्लिंग या तो मैश हम लोग यूरेथ्रा को सपोर्ट करने के लिए डालते हैं। सो फ्रेंड्स, आज हमने डिस्कस किया स्ट्रेस यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस यानी कि एसयूआई, जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसको निगलेक्ट नहीं करना है, इससे एम्बैरेस नहीं होना है। स्टे हेल्दी, स्टे सेफ।